A very good morning to all students. Once again, we are coming to introduce a new topic of class 11th accountancy. As you know very well, in the last few videos, we discussed the last chapter of your syllabus, that is in computer in accounting. So after discussing a whole syllabus of yours of class 11th accountancy, let's we move to the very important topic, very important chapters, which are related to your for upcoming examination, that is unit test 2. After completion of the half yearly examination, you know very well, we covered almost 70% syllabus of your book. So that's why we will move to the next chapter of your book, of your syllabus, that is in rectification of error. Before discussing today's topic, that is what is one-sided error, and how we will rectify the one-sided error with the help of the ledger as well as with the help of the journal entry. Firstly, we discussed which types of the topics are discussed in this chapter. And thereafter, we will move to the discussion of the one-sided error. Okay, so in this chapter, we discussed a lots of topics. Like a first one is a introduction of errors. Chapter में सबसे पहले हमें पढ़ना है error के introduction के बारे में कि इस chapter में basically error के का मतलब क्या है, error हम किसको कह सकते हैं, और the number second is classification of error. Basically you know very well they are basically two types of the error. The first error is one-sided error and second one is a two-sided error. One-sided error are those errors which affect only one side of the books of account, whereas a two-sided error is a type of the error which affects the two side of the books of account. The third topic which are included in this chapter, that is locating of error. यानी एरर किसे कहते हैं, एरर कितने टाइप्स के होते हैं, इसके अलावा हमें पढ़ना है हाउ टू विल सर्च द एरर, बिकॉज द रेक्टिफिकेशन ऑफ द एरर इज टोटली डिपेंड ऑन द लोकेटिंग ऑफ द एरर. यानी वो एरर हम कहाँ फाइंड आउट करते हैं, बेसिकली लोकेशन ऑफ द एरर विल बी फाइंड आउट बिफोर द प्रिपरेशन ऑफ द टायर लेंस एंड आफ्टर द प्रिपरेशन ऑफ द टायर. तो इस पूरे चैप्टर में पहले पढ़ना है हमें इंट्रोडक्शन टू एरर, second one is classification of the error and third one is the location of the error. Already maine ye chapter padha diya hai aap logon ko, lekin you know very well this is a time to revise all the important points related to this chapter. So first of all we prepared the checklist, chapter checklist, is chapter mein hame kaun kaun si cheeze padhni hoti. Next, locating of the error ke baad the next topic is rectification of the error. यानी एरर को रेक्टिफाई करना, एरर को सुधारना, एरर को फाइंड आउट करना ही बहुत बड़ी चीज नहीं होती, बल्कि उस एरर को विद द हेल्प ऑफ द लेजर, विद द हेल्प ऑफ द जर्नल एंट्री उस एरर को रेक्टिफाई करना, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट. एंड लास्ट वन इज द सस्पेंस अकाउंट. इन केस ऑफ द वन साइडेड एरर हम सस्पेंस अकाउंट को डिस्कस करेंगे. आज के इस वीडियो में पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि व्हाट इज द वन साइडेड एरर एंड उसमें हम सस्पेंस अकाउंट का कैसे यूज करते हैं. एंड देयर आफ्टर नेक्स्ट वीडियो में हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन पे भी मूव ऑन करेंगे कि कैसे हमें सस्पेंस अकाउंट की हेल्प से हम एरर को रेक्टिफाई कर सकते. सो पहले तो हम लोग रिवाइज कर लेते हैं कि व्हाट डू यू मीन बाय द एरर. एरर मीन्स ड्यू टू द इनएफिशिएंसी ऑफ द अकाउंटेंट, ड्यू टू द लैक ऑफ द नॉलेज ऑफ द अकाउंटेंट, ड्यू टू द लैक ऑफ द मेमोरी ऑफ द अकाउंटेंट, some mistakes are accounted by the, are found by the, or occurred by the accountant, and which is known as an error. Error means mistake. कोई भी ऐसी गलती जो हमें books of account में record करते वक्त हो गई. Classification of error मतलब वो error कितने तरीके के हो सकते हैं. So basically accounting point of view से there are basically two types of the error, one sided error and two sided error. So अगर हम classification की बात करें, so the classification of error is, अगर हम क्लासिफिकेशन ऑफ एरर की बात करें, सो द क्लासिफिकेशन ऑफ एरर
error can be classified into the two categories, that is a one-sided and two-sided. One-sided error are those errors which affect only the one side of the books of account, whereas the two-sided error are those errors which affect the two side of the books of account. यानी वन साइड एरर वो एरर होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ बिजनेस के सिर्फ एक साइड को इफेक्ट करता है, और टू साइड एरर वो एरर होते हैं जो बिजनेस के दोनों साइड को इफेक्ट करता है, यानी कि या तो यह सिर्फ डेबिट को इफेक्ट करेगा या तो क्रेडिट को, बट टू साइड एरर डेबिट एंड क्रेडिट बोथ साइड को इफेक्ट करता है। ये बात आपको अपने मन में रख लेनी है, बात आपको पॉइंट आउट कर देनी है। क्लासिफिकेशन ऑफ एरर। द नेक्स्ट पॉइंट इज लोकेटिंग ऑफ एरर। अगर हम लोकेटिंग ऑफ एरर की बात करें तो एरर बेसिकली दो जगह लोकेट किए जाते हैं। फर्स्ट वन इज बिफोर द प्रिपरेशन ऑफ द ट्रायल बैलेंस, यानी ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले, एंड नंबर सेकंड इज आफ्टर द प्रिपरेशन ऑफ द ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद। रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, द थर्ड स्टेज ऑफ दिस चैप्टर, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर इज टोटली बेस्ड ऑन द लोकेटिंग ऑफ एरर। अगर एरर ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले फाइंड आउट हुआ है तो उसका रेक्टिफिकेशन अलग तरीके से होगा, लेकिन अगर कोई एरर ट्रायल बनाने के बाद फाइंड आउट हुआ तो उसका एरर रेक्टिफिकेशन अलग तरीके से होगा। और अगर हम बात करें सस्पेंस अकाउंट की, सस्पेंस अकाउंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। व्हेन वी रेक्टिफाई द वन साइडेड एरर आफ्टर द ट्रायल बैलेंस, तो अपने दिमाग में ध्यान रख लो व्हाई वी यूज द सस्पेंस अकाउंट। सस्पेंस अकाउंट इज यूजफुल, सस्पेंस अकाउंट इज यूजफुल व्हेन we rectify the one-sided error after the preparation of trial balance, yani ki trial balance banane ke baad agar hum kisi bhi transactions ko kisi bhi error ko rectify karte hain na, us error ka nature kya hota hai, one-sided nature hota hai, so it will be known as the us account ko hum log kya bolte hain, that is a one-sided error. If we are talking about the types of the error, so types of the error की अगर हम बात करें, so अभी आपने देखा या classification of error की बात करें, so they are basically two types of the error. The one is a two-sided error, जो सबसे easy होता है, and the second is one-sided error. तो जब हमें one-sided error को detail में discuss करना है, तो पहले हम लोग two-sided error को short में जान लेते हैं। The two-sided errors are those errors which affect the two sides of the books of account, which affects two sides of books of account. यानी कि वो business के दो side को affect करता है. It means the debit as well as credit. और टू साइडेड एरर को भी रेक्टिफाई करने के लिए बेसिकली हमें दो चीजों का सहारा लेना पड़ता है, यानी अगर ये ट्रांजेक्शन, अगर ये एरर बिफोर ट्रायल बैलेंस फाइंड आउट हुए हो या फिर आफ्टर ट्रायल बैलेंस फाइंड आउट हुए हैं। अगर ये आफ्टर ट्रायल बैलेंस फाइंड आउट हुए हैं तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंपल सा दोनों अकाउंट में चेंज कर सकते हैं। बिफोर ट्रायल बैलेंस है तो हम इसमें जनरेटरी पास करके भी क्या कर सकते हैं, बेसिकली ट्रांजेक्शन को रेक्टिफाई कर सकते हैं। सो दिस इज अ समरी ऑफ द टू साइडेड एरर। लेट्स वी मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज अ वन साइडेड एरर, हाउ टू रेक्टिफाई इट। प्रिपरेशन ऑफ वन साइडेड एरर व्हिच आर लोकेटेड बिफोर प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस। वन साइडेड एरर रेक्टिफाइड before the preparation of trial balance. So please do not take any kind of tension and please do not take any kind of doubt कि हम लोग यहां बात करने जा रहे हैं कि वन साइडेड एरर जिसको हम रेक्टिफाई करेंगे कब, बिफोर द प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस, क्योंकि उस एरर को हम लोग कब फाइंड आउट किए हैं, ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद। सो बेसिकली इतना तो दिमाग है आपके पास या हमारे पास भी कि जिस एरर को हम ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले लोकेट कर लिए हैं तो उसको सॉल्व भी कब करेंगे,
ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले सॉल्व करेंगे, और जिस एरर को हम ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद फाइंड आउट किए हैं उसको रेक्टिफाई कब करेंगे, उसको रेक्टिफाई करेंगे ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद। सो इट इज वेरी इजी यू नो। सो अब हम उसको रेक्टिफाई करेंगे। सो व्हेन एरर आर लोकेटेड एंड रेक्टिफाइड बिफोर द क्लोजिंग ऑफ अकाउंट, दैट इज बिफोर द प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस, सो इन दिस सिचुएशन there is a no required of passing a rectification entry. So please note down the very important point. When we rectified the one-sided error, जब हम किसी one-sided error को rectify करते हैं trial balance बनाने के पहले, तो in this situation we do not have any kind of which do not have any kind of requirement do not require passing of general entry, that is a rectification entries also. Okay, rectification आप general entry कह लो या rectification entry कह लो, बात वही है। यानी कि अगर हमने किसी error को ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले फाइंड आउट किया है और उसको हम ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले रेक्टिफाई कर रहे हैं, तो सिचुएशन में हमें जनरल एंट्री या रेक्टिफिकेशन एंट्री पास करने की जरूरत नहीं है। तो सर करेंगे कैसे, हम क्या करेंगे, दिस कैन बी डेबिटिंग, प्लीज मैं इंपॉर्टेंट लाइन ही बस आपको लिखवा रहा हूं, दिस कैन बी डन बाई डेबिटिंग और क्रेडिटिंग, डेबिटिंग और क्रेडिटिंग द रिस्पेक्टिव अकाउंट, द रिस्पेक्टिव अकाउंट बाय या विद द रिक्वायर्ड अमाउंट। It is a very important line for you कि जब हम one-sided error को rectify कर रहे हैं trial balance बनाने से पहले, trial balance बनाने से पहले, तो पहली बात कि हमें general entry या rectification entry pass करने की जरूरत नहीं है। दूसरा, this can be done by, कैसे हम इसको कर सकते हैं, debit करके या credit करके, इसमें debit और credit करके respective account, जिस account में गलती हुई है उस account में debit या credit करके रिस्पेक्टिव अमाउंट से, रिक्वायर्ड अमाउंट से डेबिट या क्रेडिट करके हम इस एरर को रेक्टिफाई कर सकते हैं। अब मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा सर कि सर कुछ एग्जाम्पल से आप बताओ, चलिए मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूं। सो लेट्स बी टेक द वन एग्जाम्पल टू रेक्टिफाई द एरर ऑफ वन साइडेड, हम वन साइडेड एरर को कैसे रेक्टिफाई करेंगे। सो आई विल टेक द वन एग्जाम्पल फॉर यू। So by the help of this error, I want to remove your all the doubt ki how we remove the one-sided error before the preparation of trial balance. So basically, agar hum baat kare ke error ki, to hum ye keh sakte hain. So let's we take the example for your clarification regarding the this topic. The question is, Rectify the following error. Assuming they are located and rectified before the preparation of trial balance. इतना आपको given दिया रहेगा question में कि आपको error को rectify करना है और ये assume करना है कि वो सारे error rectify किए जाएंगे, locate किए जाएंगे कब, trial balance बनाने से पहले। So in this situation, let's we take the first error. Suppose the question is, sales return from
मेघा सेल्स रिटर्न टू मेघा मेघा रुपीज 1600 वॉज पोस्टेड टू हर अकाउंट एज रुपीज 1000. दिस इज एन एरर. एज यू कैन सी दैट द फर्स्ट एरर कि सेल्स रिटर्न किया आपने मेघा को 1600 रुपए, लेकिन उसके अकाउंट में कितना पोस्ट किया? 1000 रुपए. सर ये तो कास्ट, ये एरर ऑफ पोस्टिंग है, इसको हम एरर ऑफ कमीशन भी कहते हैं. सो ये जो एरर ऑफ कमीशन है, क्योंकि इसने आपने अमाउंट गलती की है, सो दिस इज अ नोन एज द एरर ऑफ कमीशन. समटाइम्स एग्जाम में आपसे ये भी पूछा जाता है कि एरर लिख देता है, पूछता है आइडेंटिफाई कि ये किस तरह का एरर है, तो आपको एरर को फाइंड आउट करना पड़ेगा. सो इस तरह के भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं. सो इसलिए मैं बार बार आपको बता रहा हूँ एग्जाम्पल्स की हेल्प से ये किस तरह का एरर. तो आपने सेल्स रिटर्न किया मेघा को 1600 रुपए का, लेकिन उसके अकाउंट में कितना पोस्ट किया? सिर्फ 1000. तो आप इस एरर को कब रेक्टिफाई करो? इस एरर को आप रेक्टिफाई करो ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले. तो मैंने आपको क्या बताया, दिस कैन बी डन बाय डेबिटिंग और क्रेडिटिंग द रिस्पेक्टिव अकाउंट विद द रिक्वायर्ड अमाउंट. आपको कोई जर्नल एंट्री नहीं पास करनी है, आपको क्या करना है, रिस्पेक्टिव अकाउंट क्रिएट करना है. रिस्पेक्टिव मतलब किसके अकाउंट में गलती हुई? मेघा के अकाउंट. सो आप मेघा का अकाउंट क्रिएट कर दो. मेघा का लेजर अकाउंट कैसे बनता है? यू नो वेरी वेल, लेजर बनता है डेट पर्टिकुलर अमाउंट, डेट पर्टिकुलर अमाउंट. प्रॉपर फॉर्मेट बना दो, इसमें दो कॉलम और बनते हैं, जनरल फोली और सॉप. वो भी कॉलम्स इसमें ऐड कर सकती हो. मैंने ऐड कर दिया. आप प्रॉपर फॉर्मेट बनाओगे, जैसा मैंने फॉर्मेट आपको प्रॉपरली बताया है लेजर के चैप्टर्स में. तो मैंने आपको मेघा अकाउंट बनाकर दिखा दिया. अब सेल्स रिटर्न टू मेघा, तो जनरल एंट्री क्या होती है? सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिट टू मेघा. यू नो वेरी वेल, जब हम सेल्स रिटर्न करते हैं तो व्हाट इज द एंट्री? एंट्री विल बी सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिट टू मेघा. इज दैट क्लियर? सो मेघा के किस अकाउंट में इफेक्ट होना चाहिए था? डेबिट में. डेबिट में कितना रिकॉर्ड होना चाहिए था? सॉरी, सेल्स रिटर्न टू मेघा, सो द मेघा के किस अकाउंट में इफेक्ट होना चाहिए था? क्रेडिट. अगर हम एंट्री देखें तो एंट्री क्या होती है? सेल्स रिटर्न टू मेघा. शॉर्ट में अगर मैं समझाने के लिए आप करूं तो मेघा के किस अकाउंट में, किस जगह पे इफेक्ट होता? क्रेडिट में. सो क्रेडिट में इफेक्ट होने के लिए आप यहां क्या लिखते हैं? बाय सेल्स रिटर्न. बाय सेल्स रिटर्न लिख के कितना लिखा हुआ है? अगर आप पुराना अकाउंट देखोगे तो सेल्स रिटर्न में कितना दिख रहा है? ओनली 1000. अगर आप मेघा का पुराना अकाउंट देखोगे, लेजर अकाउंट उठा के देखोगे, तो 1600 की जगह कितना पोस्ट हुआ है? सिर्फ 1000. तो इतना दिख रहा होगा. अब आपको रेक्टिफाई करना है ना, कितना अमाउंट नहीं लिखा गया है, ज्यादा लिख दिया गया है, कम लिखा गया है. सर 1600 था, लिखना चाहिए था लिखा गया 1000. यानी कि दिस इज द एरर ऑफ कमीशन, और इसमें अंडर कास्टिंग की गई है, अंडर रिकॉर्डिंग की गई है, कम रिकॉर्ड किया गया है. तो कम रिकॉर्ड करने के केस में हम लोग क्या करेंगे? सर सेम साइड में जाएंगे, बाई लिखेंगे एरर ऑफ कमीशन, एरर ऑफ कमीशन 600. बस आपका एरर रेक्टिफाई हो गया. अगर इसकी कोई डेट दी होती तो आप डेट भी मेंशन कर देते. सो दिस इज अ सॉल्यूशन ऑफ द फर्स्ट एरर. आपको एग्जाम में इसी तरह से दिखाना होगा कि अगर आप किसी एरर को रेक्टिफाई कर रहे हो ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले, और उस सिचुएशन में आपको उसका एक पर्टिकुलर लेजर अकाउंट बनाना पड़ेगा, और उस लेजर अकाउंट को बनाने के बाद आप उस एरर को क्या कर सकते हो? रेक्टिफाई कर सकते हो. दिस इज अ फॉर्मेट, दैट इज अ डेट पर्टिकुलर अमाउंट, डेबिट साइड का डेट पर्टिकुलर अमाउंट, एंड दिस इज टू कॉलम फॉर द अदर वर्किंग लाइक यू नो वेरी वेल, दैट इज अ जनरल फोलियो एंड वाउचर नंबर. नाउ लेट्स वी टेक द वन मोर एग्जांपल. सर एक एग्जांपल से उतना नहीं क्लियर हो पा रहा है, आप एक एग्जांपल और बताइए. चलिए मैं एक और एग्जांपल आपके लिए ले लेता हूं. ओके, द सेकेंड वन विल बी एग्जांपल क्रेडिट सेल्स टू क्रेडिट सेल्स टू मोहन रुपीज 10,000 वेयर पोस्टेज टू हिज अकाउंट वेर
posted to his account as ₹12,000. So you can see that in this situation, ये error भी क्या की गई है, locate की गई है, और rectify करना है कब? Before the preparation of trial balance. So इस situation में भी आपको क्या करना है, ये भी किसलिए की error है, error of commission है. इसमें हमने क्या किया, रिकॉर्ड करना चाहिए था 10,000, लेकिन हमने रिकॉर्ड कितना कर दिया, 12,000. यानी यहां पर हमने ओवर रिकॉर्डिंग कर दी, ज्यादा रिकॉर्ड कर दिया. किस अकाउंट में गलती हुई है, मोहन के अकाउंट में. सो इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, मोहन अकाउंट प्रिपेयर करेंगे. आप भी वैसे ही फॉर्मेट बनाना जैसे मैंने आपको फॉर्मेट बताया, या मैं एक रफली फॉर्मेट बना दे रहा हूं. ठीक है, डेट पर्टिकुलर अमाउंट का फॉर्मेट बन गया. अब आपको करना क्या है, क्रेडिट सेल्स टू मोहन. सो एंट्री क्या होती, सही एंट्री क्या थी, मोहन अकाउंट डेबिट टू सेल्स. द करेक्ट एंट्री विल बी मोहन अकाउंट डेबिट टू सेल्स. कितने से हो गया, 12,000 से. ज्यादा रिकॉर्ड कर दिया. अब थोड़ा सा दिमाग लगाओ यहां. बेसिकली यहां पर हुआ क्या कि आपने ज्यादा रिकॉर्ड कर दिया. So in this situation, you know very well, Mohan account debit to sales. Mohan ke account ko debit kiya gaya hai 10,000 rupees se jyada, yani kitne pe kar diya gaya hai, 12,000 rupees se. So you know very well, ye situation is situation se thodi alag hai. Isme dekho aapne kya kiya, 1600 record karna chahiye tha, kar kitna diya, 1,000 rupees, yani kam record kiya. तो मैंने आपको बताया था जब अंडर कास्टिंग होती है, अंडर कास्टिंग के सिचुएशन में आप क्या करते हो, सेम साइड रिकॉर्ड करते हो. बट ओवर कास्टिंग के सिचुएशन में 10,000 की जगह आपने कितना रिकॉर्ड कर दिया, 12,000. तो इस सिचुएशन में आप बेसिकली करोगे क्या, मोहन डेबिट हुआ है, मोहन डेबिट, लेकिन इस सिचुएशन में आप करोगे क्या, मोहन को कर दोगे क्रेडिट, एरर ऑफ कमीशन के नाम से. कितना, दैट इज अ 2. सो आपने देखा इसमें मैंने मेघा को क्रेडिट ही किया क्योंकि अंडरकास्ट था. एंड यू नो वेरी वेल, अंडरकास्टिंग के सिचुएशन में जब हम रेक्टिफाई करते हैं तो सेम इफेक्ट पड़ता है, और ओवरकास्टिंग में हम लोग क्या करते हैं, अपोजिट इफेक्ट. अगर यही होता कि क्रेडिट सेल्स टू मोहन 12,000 है, लेकिन उसको रिकॉर्ड कितना किया, 10,000, तो हम मोहन को डेबिट ही करते क्योंकि अकॉर्डिंग टू द रूल मोहन को डेबिट ही करना है. लेकिन मोहन ज्यादा डेबिट हो गया, तो मोहन 10,000 की जगह 12,000 डेबिट हो गया, तो 2,000 उसको पकड़ के लाना भी तो है, उसको 2,000 रुपए से क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे. सो दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन द रेक्टिफिकेशन ऑफ वन साइडेड एरर बिफोर द प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस. इन दिस सिचुएशन, द फर्स्ट सिचुएशन, यू कैन सी दैट वी रिकॉर्ड द अंडर अमाउंट. इन दिस सिचुएशन वी रिकॉर्ड द एक्सेस अमाउंट. When the amount is under recorded, so in this situation we affect on the same side. And in case of the over recorded of the account, जब हम ज्यादा record कर देते हैं तो situation में हम लोग क्या करते हैं, respective account के opposite में effect डालते हैं. Okay, so this is the rectification of one sided error before the preparation of trial balance. Now we will move to the rectification of one sided error which are located after the preparation of trial balance. So, इसका जो numerical है वो आज तो possible नहीं है कि आज हो पाएगा. हम लोग अभी सिर्फ theoretically बात करेंगे regarding the second topic, that is a one-sided error rectified after the preparation of trial balance. Because you know very well कि there are basically two types of the one-sided error. The first one is a one-sided error located before the preparation of balance sheet, before the preparation of trial balance. And number second type of the one-sided error is
one sided error rectified after the preparation of balance sheet. So इस situation में क्या क्या important line है मैं आपको बता दूं. When any error located and rectified after the preparation of trial balance, यानी जब कोई error trial balance बनाने के बाद find out किया जाता है, locate किया जाता है और उसको rectify किया जाता है, तो इस situation में basically इस situation में हम लोग करते क्या है, we pass the general entries, we pass the journal entry. So in this situation, we passed the rectification entry. Rectification entry means like a journal entry. जैसे हम लोग one sided error में करते थे. The very important point. कि जब हम वन साइडेड एरर को रेक्टिफाई करते हैं ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद या लोकेट करते हैं ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद, तो उस सिचुएशन में हम एक रेक्टिफिकेशन एंट्री पास करते हैं. एंड रेक्टिफिकेशन एंट्री विल बी पास्ड विद द हेल्प ऑफ रेक्टिफिकेशन एंट्री विल बी पास्ड with the help of respective account, accounts and a newly account with the help of the respective account जिसमें गलती हुई है as well as the newly account called suspense account. यानी कि जब हम one sided error को rectify करते हैं basically कब, trial balance बनाने के बाद, तो situation में हम journal entry pass करते हैं, point number one. Number second part is this कि हम इसमें जो rectification entry pass करते हैं, rectification entry pass में जो rectification entry pass की जाती है वो किसके हेल्प से की जाती है, respective account, जिस account में गलती है उस account, as well as एक suspense account की help लेते हैं. किस account की help लेते हैं, suspense account. Okay, what is suspense account, please note down in your copy, what is suspense account. Suspense account are those account, suspense account is an account which are used on temporary basis for any transaction or balance that cannot be identified. Basically, you know very well, जो one-sided error होते हैं, maximum जो one-sided error होते हैं, वो सिर्फ एक account में effect डालते हैं. You know, you better understand about it. कि जो वन साइड एरर होते हैं सिर्फ एक साइड इफेक्ट डालते हैं. अब मान लीजिए जैसे आपने कोई एरर किया, राम अकाउंट में आपने क्या किया, राम अकाउंट डेबिट टू सेल्स, राम के डेबिट में पोस्ट कर दिया, सेल्स में पोस्ट नहीं किया, तो सेल्स के एक ही पार्ट पे तो इफेक्ट पड़ा, सेल्स क्रेडिट नहीं हुआ, राम तो डेबिट हो गया. तो जब आप ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद उसको रेक्टिफाई करोगे, उसको सही करोगे, उस एरर को रेक्टिफाई करोगे, तो किस अकाउंट की हेल्प लोगे, राम अकाउंट. यानी बेसिकली अगर हम ये बात करें, एक छोटा सा एग्जांपल आपको समझाते हैं कि राम अकाउंट डेबिट टू सेल्स 1000 रुपीस का था, आपने राम में एंट्री पास कर दी, सेल्स में नहीं की. एंट्री मतलब पोस्टिंग की मैं बात कर रहा हूं. राम के डेबिट में तो आपने पोस्ट कर दिया, सेल्स के क्रेडिट में पोस्ट नहीं किया. और ये एरर कब फाइंड आउट हुआ, ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद. यानी अब लेजर में भी रेक्टिफिकेशन नहीं हो सकता, लेजर पहले क्या बनता है, जनरल, फिर लेजर, फिर क्या बनता है, ट्रायल बैलेंस. तो गाड़ी तो निकल चुकी है,
आपने लेजर भी बना लिया, अगर आप ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले अगर इसको पकड़ लेते तो सेल्स अकाउंट में जाकर क्रेडिट कर देते, जैसे अभी हम लोग कर रहे थे। अगर एरर ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले यानी लेजर तक है तो हमारे बात में हाथ हमारे हाथ में बात है, हम एरर को तुरंत लेजर अकाउंट बना के रेक्टिफाई कर सकते हैं। लेकिन अगर ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद कोई गलती पकड़ी जा रही है तो सिचुएशन में यू नो वेरी वेल, इस सिचुएशन में हमारे पास लेजर बनाने का फिर से मौका नहीं है। क्योंकि लेजर बनाने का मौका कब होता है? ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले। तो ऐसा नहीं कि हम पास्ट में जाके ट्रायल बैलेंस सही करें फिर लेजर सही करें फिर ट्रायल बैलेंस बनाए, नहीं इतना टाइम नहीं होता है अकाउंटेंट के पास। ट्रायल बैलेंस बना दिया, एरर मिल गया, फिर एरर को रेक्टिफाई करने के लिए रेक्टिफिकेशन एंट्री या एडजस्टमेंट एंट्री ही सहारा लिया जाता है। सो रेक्टिफिक अगर हम कोई भी एरर ट्रायल बैलेंस के बाद रेक्टिफाई कर रहे हैं, बेसिकली अगर ट्रायल बैलेंस के बाद रेक्टिफाई कर रहे हैं तो सिचुएशन में ज्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। इस सिचुएशन में आप सेल्स को फिर से क्रेडिट कर सकते हो, क्योंकि सेल्स को आपको क्रेडिट करना था, 1,000 रुपए से सेल्स को क्रेडिट किया। और डेबिट में कोई नहीं है, तो डेबिट में किस जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है। और वन साइडेड एरर में जब किसी एरर को ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद रेक्टिफाई किया जाता है तो उसका भगवान होता है सस्पेंस अकाउंट। यानी कि इस सिचुएशन में जो मैंने आपको एग्जांपल दिया उस सिचुएशन में यू नो वेरी वेल कि भगवान कौन है? सस्पेंस, द गॉड इज सस्पेंस। विद द हेल्प ऑफ द सस्पेंस अकाउंट वी रेक्टिफाइड ऑल द एरर्स व्हिच आर लोकेटेड एंड रेक्टिफाइड बिफोर द प्रिपरेशन ऑफ द ट्रायल बैलेंस। इसकी डिटेल में बाद में बात होगी। सो यू कैन सी दैट डेफिनेशन ऑफ द सस्पेंस अकाउंट विच आर यूज ऑन टेम्पोरी बेसिस, इसको हम लोग टेम्पोरी बेसिस पे यूज करते हैं इस अकाउंट को, कि जब कोई एरर होता है उसको रेक्टिफाई करने के लिए, किसी ट्रांजेक्शन को रेक्टिफाई करने के लिए, या कोई बैलेंस है, या कोई मान लीजिए ट्रायल बैलेंस बनाया आपने, दोनों साइड इक्वल नहीं आता, यू नो वेरी वेल आपने पढ़ा भी है शुरुआत के चैप्टर्स में, तो दोनों अकाउंट्स को दोनों डेबिट साइड और क्रेडिट साइड को इक्वल करने के लिए ट्रायल बैलेंस को वी यूज द सस्पेंस अकाउंट। और सस्पेंस अकाउंट की हेल्प से हम एरर को रेक्टिफाई करते हैं। सो दिस इज अ टेम्पोरी अकाउंट विच आर यूज फॉर एनी ट्रांजेक्शन और बैलेंस डेट कैन नॉट बी आइडेंटिफाइड। जिस अकाउंट को अभी पता नहीं है कि ये गलती किस कारण हुई है, क्या इसका बेसिक पर्पज है, तब तक हम सस्पेंस अकाउंट की यूज कर सकते हैं। सो वी पास दिस रेक्टिफिकेशन एंट्री विद द हेल्प ऑफ द सस्पेंस अकाउंट व्हेन वी रेक्टिफाई द वन साइड एरर आफ्टर द प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस। सो इन टुडेज वीडियो यू कैन सी दैट द वन साइड एरर कैन बी रेक्टिफाइड एट द टू स्टेज, आइदर द वन साइड एरर कैन बी रेक्टिफाइड बिफोर द प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस और द वन साइड एरर कैन बी रेक्टिफाइड दैट द आफ्टर द प्रिपरेशन ऑफ द ट्रायल बैलेंस। So in the next video, we will come to you and introduce a new practical problem, which are the combination of the one-sided error, which are located and rectified after the trial balance. And we can see that how accountant resolves such types of the error with the help of the suspense account. And this is account is a god, जिसको कहता नहीं, जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है। तो जो वन साइड एरर ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद पकड़े जाते हैं, ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद रेक्टिफाई या लोकेट किए जाते हैं, उनको सुधार करने के लिए, उनको रेक्टिफाई करने के लिए वी कैन टेक द हेल्प ऑफ सस्पेंस अकाउंट। सो आई होप टुडे वी क्लियर्ड ऑल द टॉपिक्स वेरी इजली, एंड आई रिक्वेस्ट टू ऑल द स्टूडेंट प्लीज सॉल्व ऑल द प्रैक्टिकल प्रॉब्लम गिवन इन योर बुक, दैट इज द चैप्टर नंबर 10 रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर। सो प्लीज सॉल्व ऑल द प्रैक्टिकल प्रॉब्लम विच आर गिवन इन योर बुक अंडर द चैप्टर नंबर 10। ओके, सो आई होप आप सबको मजा आया होगा, पढ़ाई भी अच्छे से समझ में आई होगी आपको आज की। सो थैंक यू, थैंक्स अ लॉट, टेक केयर।